यान टू फाइंड आउट हु इज वॉचिंग यू। ऐसा कितनी बार होता है जब हमें लगता है कोई हमें देख रहा है, कोई हमें घूर रहा है और हम पता लगा नहीं पाते कि आखिर वो कौन है, या फिर हमें शक भी हो जाता है कि कोई हमें घूर रहा है, लेकिन हमारे उसे देखने से पहले ही वो पर्सन अपना फेस घुमा लेता है या कहीं इधर उधर देखने लग जाता है। जब आप कभी ऐसी सिचुएशन में फंसे जहां आप ये जानना चाहते हैं कि कौन आपको देख रहा है, सिंपली बस यान कर दो, यानी उबासी लो, और जो इंसान आपको देख रहा होगा वो भी यान करने लगेगा। क्योंकि यानिंग एक कंटेजियस एक्शन है जिसे हर इंसान किसी और को देख के अपने आप कॉपी करने लगता है।